सो एज ये होंडा शाइन इसमें आ चुका है बहुत बड़ा प्रॉब्लम। तो वायरिंग से रिलेटेड इशू है और सेल्फ से रिलेटेड इशू है। चलो मैं आपको दिखा देता हूँ। मैंने सीट इसका ओपन कर लिया है, तो जस्ट मैं इसका प्रॉब्लम अभी दिखाना चाहता हूँ। पहली बात तो इसका सेल्फ कुछ काम नहीं कर रहा। सेल्फ यहाँ पे काम कर रहा है और यहाँ पे कुछ साउंड आ रहा है, देखो। तो मतलब इसका सेल्फ का रिले सब कुछ ओके है, बट इसमें सेल्फ का इशू है। ये तो प्रॉब्लम मुझे पता चल गया। और दूसरा बात, इसका पासिंग ना कोई पासिंग काम कर रहा है, और पासिंग देखो साउंड आ रहा है हेडलाइट से, एक चींची करके साउंड आ रहा है। पासिंग प्रेस कर रहा हूँ, और हालांकि इसका हॉर्न, मैंने सोचा कि इसका बैटरी डाउन हो गया है, बट इसका हॉर्न देखो, इंडिकेटर्स देखो, ये इसका इशू है। इंडिकेटर, अरे जल जा भाई। इंडिकेटर्स काम कर रहा है प्रॉपर तरीके से, पीछे वाला भी देख लो, ठीक है। तो इसमें मुझे ये पता लगा कि इसका बैटरी का कोई इशू नहीं है। बैटरी का इशू नहीं हो सकता, क्योंकि इसमें हॉर्न इंडिकेटर काम कर रहा है और इसमें सेल्फ काम नहीं कर रहा है। मतलब ये वाला सिस्टम पूरा ओके है, बट इसमें ये वाला जो आपका सेल्फ का मोटर देख रहे हैं, ये यहाँ पे छुपा हुआ है किसी भी बाइक का। इसमें होंडा शाइन में बता रहा हूँ, तो इसमें कुछ इशू है सेल्फ में। तो मुझे सेल्फ ओपन करना पड़ेगा, एक तो पता चल गया। और दूसरा बात, मुझे हेडलाइट ओपन करके इसका वायरिंग वगैरह चेक करना पड़ेगा, हो सकता है कुछ प्रॉब्लम हो। तो चलिए करते हैं इसका प्रॉब्लम का सोल्यूशन। सो गाइस फाइनली इसका प्रॉब्लम सॉल्यूशन हो गया है बहुत ढूंढने के बाद। एक्चुअली अगर आपका बाइक में हेडलाइट में प्रॉब्लम आ रहा है, हॉर्न वगैरह सब कुछ काम कर रहा है, बट हेडलाइट का पासिंग मतलब हेडलाइट नहीं चल रहा है, तो उस केस में मुझे लगा कि इसका वायर वगैरह कटिंग हो सकता है। बट इसमें एक ही सब प्रॉब्लम मुझे लगा है कि इसमें इसको अर्थिंग नहीं मिल रहा है। इसका जो रिले है वो है ये वाला रिले, ये जो रिले है आप देख रहे हैं, इसको अर्थिंग नहीं मिल रहा, मतलब नेगेटिव नहीं मिल रहा है। नेगेटिव बीच से कैसे टूट गया है। तो अगर इसको हम नेगेटिव एक्स्ट्रा करके दे देते हैं तो ये सोल्यूशन हो जाएगा मोस्ट प्रोबेबली। तो नेगेटिव आपको लेना कहाँ से, इंडिकेटर्स देख रहे हैं, इंडिकेटर्स का वायर ये कपड़ा ये रहा। इसमें आपको जो ग्रीन कपड़ा है ये नेगेटिव का होता है, तो इसमें हमको नेगेटिव लेना है। ये मैंने इस तरीके से कनेक्ट कर दिया, तो ये ठीक है। अब इसको कुछ नहीं करना है, तो इस तरीके से जैसे था आप कर दीजिए। अगर आपके बाइक में प्रॉब्लम ऐसा आ रहा है तो इसमें नेगेटिव आ गया इसका। और इस नेगेटिव को देना कहाँ पे, देखो ये वाला जब कपड़ा देख रहा है व्हाइट कलर का, बहुत सारे इसमें कलर देख सकते हो, ये वाला, तो ये आपका हैंडल का स्विच का कलर मतलब कपड़ा है, या फिर आप रिले में भी दे सकते हो। रिले ओपन करने की जरूरत नहीं है, इसको आपको ओपन करना है इस तरीके से। और इसमें जो ग्रीन कलर का मतलब आप वायर देख रहे हैं, ये वाला ग्रीन नहीं, ये वाला ग्रीन, ठीक है। इसमें एक लाइट ग्रीन है, एक डार्क ग्रीन है। जो डार्क ग्रीन है उसको मतलब ये नेगेटिव का ही है, बट इसमें नेगेटिव नहीं आ रहा है, तो हम इसको नेगेटिव आपका जो इंडिकेटर है उससे दे देते हैं। तो इस तरीके से, और जो कपड़ा है इस तरीके से लगा दीजिए, जैसे आप ऐसे लगा दीजिए। तो नेगेटिव का मिल गया इसको। आई थिंक ये प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। सो एक्चुअली इस बाइक का प्रॉब्लम था इस हैंडल पे। हैंडल बार बार आपका बाइक का मूव होता है, चाहे ये शाइन हो, चाहे आपके पास स्प्लेंडर हो, जो भी गाड़ी हो जिसमें ये वाला सिस्टम रहता है। तो ये इसमें नेगेटिव टूट गया इसके अंदर, ठीक है, इसके अंदर नेगेटिव टूट गया है। बट मैंने सोचा कि इसको काटने से बढ़िया है इसको अलग से नेगेटिव दे देते हैं, तो ये वाला काटने का जरूरत नहीं पड़ेगा। अगर ज़्यादा सीरियस इशू है तो इसको काट के इसका वायर वगैरह सही करना पड़ेगा। तो इस केस में नेगेटिव हमने दे दिया, तो बाइक बिल्कुल मतलब चकाचक हो चुके हैं। लाइट वगैरह आप ये पासिंग वगैरह सब कुछ काम कर रहा है प्रॉपर तरीके से। तो इसका सोल्यूशन लाइट का सोल्यूशन हो गया। सेल्फ इसका नहीं घूम रहा है, बट रिले वगैरह सब कुछ काम कर रहा है। तो इसलिए हम क्या करेंगे, इस टर्मिनल पे और इस टर्मिनल पे वोल्टेज चेक करेंगे। जब भी हम सेल्फ का बटन दबाते हैं तब इसमें ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव, इस दो में वोल्टेज 12 वोल्ट आना चाहिए। अगर 12 वोल्ट आ रहा है मतलब पूरा वायरिंग सिस्टम सब कुछ ओके है। तो चलिए टेस्ट करते हैं इसका। सो ये जब भी इसको मैं सेल्फ दबाऊंगा, देखो इसमें 12 वोल्ट शो करेगा, 12.4 शो कर रहा है। ये नेगेटिव का प्रॉब्लम थोड़ा सा, तो अभी शो कर रहा है, मतलब इसमें सब कुछ वायरिंग इसका ओके है। बट इसका जो सेल्फ है, सेल्फ में ही कुछ प्रॉब्लम है। तो चलिए इसके क्या करते हैं, ये वाला जो 10 नंबर का 2 बोल्ट है इसको ओपन करते हैं, सेल्फ को बाहर निकालते हैं, देखते हैं क्या इसका प्रॉब्लम है। सो गाइस ये है सेल्फ, देख सकते हो। और इसमें एक टाइमिंग होता है, यहाँ पे मार्का मारा होता है। अगर जब भी आप किसी बाइक का सेल्फ खोलो तो उसको खोलने से पहले मार्क कर लो। मैंने कहाँ पे मार्क किया, देखो एक एरो मार्क किया है, जो कि मतलब ये वाला कवर इस साइड रहेगा, और यहाँ पे एक देख सकते हो कंपनी से मार्क किया हुआ है, ये इसके सीधे में रहेगा। और मैंने अलग से मेरा तरीके से मार्क किया है, जो कि ये वाला है, देखो
ये वाला मार्क जब मैं लगाऊंगा तो मुझे पता चल जाएगा, ठीक है। अगर उल्टा लगा दिए लगाने के टाइम तो सेल्फ उल्टा घूमेगा, हो सकता है। तो चलिए इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के लिए आपको बड़ा ही यूनिक इसमें दिया हुआ है। इसमें 7 नंबर का आपको टी लगेगा, 8 नंबर का नहीं लगेगा, 7 नंबर का लगेगा। ये गाइस 7 mm इसमें लगा देता हूँ और इसको इसमें 2 बोल्ट रहता है, इसको हम खोल देते हैं। ओपन हो जाएगा इस तरीके से। एंड गाइस इसका जो कार्बन है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, देख सकते हो पूरा ही घिस चुका है ये वाला कार्बन। और मतलब ये वाला नहीं घिसा है, ये चल जाता है, बट ये वाला जो कार्बन है पूरा टूट के हाथ में आ चुका है ये वाला कार्बन। तो ये 2 कार्बन इसका प्रॉब्लम पता चल गया, इसका कार्बन खत्म हो गए। तो कार्बन रिप्लेस करने से हो जाता है। तो कार्बन कैसे रिप्लेस करता है, ये वाला जितना भी गंदगी है सब कुछ आपको साफ करना पड़ेगा। तो चलिए इसको ज़्यादा छेड़ते नहीं है और इसे कहते हैं मैग्नेट, देख सकते हो आप। इसके अंदर खोल भी सकते हो, चलिए मैं खोल के ही दिखाता हूँ। इसके अंदर निकल जाता है, ये देखिए इस तरीके से निकलेगा। ओके, और ये वाला जो मैग्नेट है वो इस तरीके से लगा था, मतलब अंदर के टाइप, देख सकते चुंबक रहता है इसके अंदर। इसको सफाई करते हैं, सब कुछ सफाई कर लेता हूँ, उसके बाद इसका जो असेंबलिंग प्रोसेस है वो आपको दिखाता हूँ। तो इस कार्बन को निकालने के लिए एक तो कार्बन ये रहा, इसका जो स्क्रू है ये वाला खोलेंगे तो इसका कार्बन निकल जाएगा। तो मैं खोल के दिखा देता हूँ। एक तो कार्बन निकल गया, ये वाला कार्बन। और ये वाला जो कार्बन है इसको निकालने के लिए आपको ये वाला जो 10 नंबर का बोल्ट है, जितना ओरिंग इसमें है देख सकते हो उतना ही आपको रखना है, ठीक है, ना ज़्यादा कम ना ज़्यादा। तो यहाँ पे ये वाला 10 नंबर का बोल्ट हम ओपन कर लेंगे। हो गया ओपन। और इसके अंदर देखो पहले एक ये वाला कॉर्केट का वॉशर था, उसके बाद ये वाला वॉशर था, ठीक है। और उसके बाद जो आपका जो भी है वो था, और उसके बाद ये वाला ओरिंग ये वाला था, और उसके बाद इसमें नट था। तो 2 वाशर, उसके बाद 3 वाशर, उसके बाद स्टील का वाशर, फिर बोल्ट। इसके बाद एक ओरिंग भी था, इसको भी आपको खोल लेना है ओल्ड वाला से, क्योंकि उसका हम न्यू रिप्लेस कर रहे हैं। इसके जो 2 कार्बन है हालत देखो बहुत ख़राब हो चुका है। तो चलिए मैं न्यू कार्बन ऑलरेडी लाया हूँ, तो मैंने चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कौन से बाइक का कार्बन इसमें लग जाए होंडा साइन में। सो यस होंडा साइन में चाहे आपके पास BS4 और BS6 हो, BS6 में तो ACG स्टार्टर आ चुका है। सेल वाला जो गाड़ी है होंडा साइन ओल्ड मॉडल न्यू मॉडल सब में, अगर आपके पास साइन गाड़ी का नहीं मिल रहा है तो हम हीरो सुपर स्प्लेंडर का जो किट आता है वो सेम टू सेम इसमें लग जाता है। इसका MRP अगर मैं आपको दिखाऊँ 85 रुपीज़, ज़्यादा कुछ कॉस्टिंग है नहीं। और ये हीरो सुपर स्प्लेंडर का, ठीक है, सुपर स्प्लेंडर न्यू मॉडल में भी चल जाएगा। तो ये होंडा साइन में लग जाता है। सो एज ये है न्यू आपका कार्बन सेम टू सेम, और ये है ओल्ड वन और ये है न्यू वन, देखो सेम टू सेम है, चल जाएगा। इस तरीके से ये ओरिंग बैठ गया। उसके बाद ये वाला वाशर, उसके बाद फिर से ये वाला वाशर, उसके बाद बड़ा वाला ये वाला वाशर, और उसके बाद ये वाला स्टील का वाशर, और इसके बाद बोल्ट। तो दूसरा जो कार्बन है उसको करने के लिए पहले ही एक वाशर आता है छोटा सा, जो कि इसमें फिटिंग हो जाएगा। कुछ इस तरीके से फिटिंग हो गया।
सो दूसरा जो कार्बन है वो इस ये वाला जो ग्रुप है बीच में फिटिंग हो जाएगा। तो हम इस तरीके से लगाएंगे, जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ उसी तरीके से फिटिंग कीजिए, आपका एकदम एक्यूरेट आ जाएगा। सो गाइस ये वाला जो कार्बन है ये फिटिंग हो गया, और ये वाला जो कार्बन देख सकते हो इस तरफ से ये दो डॉट देख रहे हैं, इसमें ये वाला फंस जाएगा और ये इसमें फिटिंग हो जाएगा। इस तरीके से आपको कार्बन लगा देना है। अब इसका जो स्प्रिंग है पहले हम स्प्रिंग लगा देंगे, इसके अंदर घुस जाता है एक स्प्रिंग। तो देखो ये इसके अंदर स्प्रिंग घुस गया एक, और जो दूसरा स्प्रिंग है वो दूसरे के अंदर इस तरह से घुस जाएगा। सावधानी से लगाओ। दोनों स्प्रिंग घुस गया, और इसका अंदर मिडिल में ये वाला कार्बन लगाना, मतलब थोड़ा सा ट्रिकी पार्ट है, बट मैं करके दिखाता हूँ। इसको मैंने दबाया इस तरीके से, और ये वाला जो राउंड वाला हिस्सा है, ये देखो एक राउंड वाला हिस्सा ना वो बाहर की तरफ रहेगा, मतलब इस तरीके से फिटिंग हो जाएगी। इस तरीके से फिटिंग होगा। बहुत मुश्किल के बाद यहाँ पे मैं स्प्रिंग के ऊपर एक कार्बन और इधर भी इसमें दो हाथ से फंसा के रखा है। आप ट्राई करो, 2 जन यूज़ करो, अदरवाइज आपको लगाने में 1 घंटा लग जाएगा। अब इसको मैंने जस्ट प्रेस किया है, और उसके बाद ये वाला जो चीज़ है इसके अंदर एक वॉशर आता है, इसके अंदर डाल देते हैं। उसको बड़े मुश्किल से ये वाला मैंने बिठा दिया इसके अंदर, ठीक है। इसको छेड़ना नहीं है। अभी क्या करते हैं, इसके ऊपर ये वाला जो कवर है इसको लगाने से पहले इसके ऊपर ये वाला वॉशर, उसके बाद ये वाला वॉशर, और उसके बाद ये वाला वॉशर इस तरीके से लगा देंगे। अब उसके बाद इसको पकड़ते हुए इसको लगाएंगे। और ये फिटिंग हो गया। और अभी जो है इसका जो मैंने मार्किंग किया था उसको ढूंढना पड़ेगा। देखो ये वाला मैंने मार्किंग किया था आपस में, एंड इसके बाद जो ये वाला बोल्ट है लगा दीजिए। इसको टाइट कर दीजिए, नॉर्मल टाइट करना है, ज़्यादा टाइट नहीं करना है। और ये आपका जो सेल्फ है वो रेडी हो चुका है, और इसको घुमा कर देख लेंगे, बिल्कुल स्मूथ घूम रहा है। चलिए इसको बाइक में फिटिंग करते हैं अभी। सो गाइस फाइनल इसका सारा मैंने बोल्ट लगा दिया है। थोड़ा बहुत प्रॉब्लम आया बट फाइनली ये बैठ गया। तो ये वाला 10 नंबर का बोल्ट और ये वाला जो पॉजिटिव का वायर है, ये पॉजिटिव का वायर होता है, ये नेगेटिव का होता है। तो चलिए एक बार टेस्ट कर लेते हैं मूवमेंट ऑफ द ट्रूथ। चलिए देखते हैं मैंने सही तरह से किया है कि नहीं। ये मैंने चाबी दबाया, आई होप कि सब कुछ सेल वगैरह सही से काम करेगा। ओके, तो फाइनली एक सेल में बाइक स्टार्ट हो गई है। इसका कार्बन वगैरह मैंने चेंज कर दिया, आपने देखा होगा। तो कार्बन का ही प्रॉब्लम था, बाकी सब कुछ ओके है। और एक बार फिर से स्टार्ट करते हैं, चाबी ऑन करते हैं और देख लेते हैं एक बार। एक सेल में स्टार्ट हो रहा है बाइक। तो इस तरीके से आपका होंडा साइन का सारा प्रॉब्लम, हेडलाइट का प्रॉब्लम और इसका जो कार्बन का मतलब सेल का प्रॉब्लम था वो सही हो चुका है। तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अगर आपने कुछ इस वीडियो से सीखा तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और कुछ भी प्रॉब्लम मुझे इंस्टाग्राम फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है,
तो ऐसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।